وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما وقال الله تبارك وتعالى وما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا وقال الله تعالى وما كان لمؤمن ولا مؤمنة إذا قضى الله ورسوله أمرا أن يكون لهم الخيرة من أمرهم ومن يعص الله ورسوله فقد ضل ضلالا مبينا وقال النبي صلى الله عليه وسلم من أطاعني دخل الجنة ومن عصاني فقد أبى قيل ومن أبى يا رسول الله من أطاعني دخل الجنة ومن عصاني فقد أبى كما قال عليه الصلاة والسلام حاضرين جمعة معزز پردہ نشین خواتین اسلام اور پیارے بچوں اللہ رب العالمین کا بے پایا لاکھوں کروڑوں اربوں خربوں شکر احسان ہے کہ اس نے مجھے اور آپ کو انسان بنایا اشرف المخلوقات کا لقب اللہ رب العالمین ہمیں عطا کیا ساتھ ہی ساتھ رب العالمین ہم لوگوں کو دین اسلام سے بھی نوازا اللہ رب العالمین سے دعا گو ہوں کہ رب العالمین ہم لوگوں کو صراط مستقیم پر ہمیشہ قائم و دائم رکھے اللہم اہدنا وسددنا دین اسلام دین شریعت یہ بہت ہی آسان ہے الدین یسر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ کو جب بھی کسی بستی بھیجتے کسی قوم کی طرف بھیجتے تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم انہیں حکم دیتے یسیرو ولا تعسیرو بشیرو ولا تنفیرو دین اتنا آسان ہے کہ آج ہم لوگ دین کو مشکل بنا لیں دین شریعت مکمل ہو چکی ہے وہ دین مکمل ہو گیا شریعت مکمل ہو گئی اب اس شریعت میں اور اس دین میں کوئی بھی نیا داخل نہیں کر سکتا الا یہ کہ کوئی مجتہد ہو
जिसके पास इज्तिहाद की सलाहियत हो तो वो कुछ बातें बता सकता, हो सकता। मसाइल आज के रोज़मर्रा के जो मसाइल हैं दिन ब दिन बदलते जाते हैं, ऐसी सूरत हाल में इंसान इज्तिहाद के साथ, इंसान नहीं बल्कि वो मुज्तहिद जिसके पास दीन शरीयत का मुकम्मल इल्म हो तो वो कर सकता है, दीन में कोई बात कर सकता है, उसकी इजाज़त है। रही बात दीन मुकम्मल हो चुका उसकी क्या दलील, अल्लाह रब्बुल आलमीन सूरह अल माईदा में फरमाया اليوم اكملت لكم دينكم واتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الاسلام دينا। अल्लाह रब्बुल आलमीन दीन को जो है मुकम्मल कर चुका, फतह मक्का के मौके पर अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जी ये आयत पढ़े, पढ़ के सुनाए, वहां से दीन मुकम्मल हो चुका, उस दीन में कोई नई बात दाखिल नहीं कर सकते। दीन मुश्किल हम लोग कैसे बना लिए, आइए देखते हैं। छोटी छोटी बातें लेकिन आज हम लोग उस दीन को इतना मुश्किल और इतना कठिन बना दिए कि भाई दूसरे लोग सोचते इस पे अमल करेंगे तो क्या होगा। आइए देखते हैं, सुबह से लेकर शाम तक अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमें बहुत सारी चीज़ें सिखाए, बहुत सारी बातें बताए कि हम उस पर अमल पैरा होंगे तो शायद हम लोग कामयाब हो जाएंगे। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हर छोटी बड़ी चीज़ जिसमें हमारा फ़ायदा हो, जिसमें हमारा नुकसान हो, तमाम चीज़ें अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बताकर चले गए। अमल करेंगे तो फ़ायदा, दुनिया भी बनेगी और आखिरत भी बनेगी बनेगी। देखिए सुबह सवेरे हम उठते हैं, अल्लाह का शुक्र अदा करें, अल्लाह के शुक्र के बाद हम लोग अपनी जिंदगियों के रास्ते तलाश करें। रिज़्क़ का दरवाज़ा अल्लाह रब्बुल आलमीन खुला रखा है। सुबह का वक्त एक ऐसा है सुनहरा वक्त, इंसान उसमें मज़े की नींद सोते रहता, गफलत की नींद सोते रहता, उसे नहीं मालूम सुबह में अल्लाह रब्बुल आलमीन क्या क्या फैसले करते हैं। हम लोग ऐसे हैं कि हम लोग सुनते तो हैं, हम लोग सुन्नी मुसलमान सुन लेते सिर्फ, अमली मुसलमान नहीं हैं, अमल के मैदान में हम बहुत पीछे। अल्लाह मुझे भी और आपको भी तमाम को तौफीक दे नमाजों की पाबंदी करें। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं मन सल्ला सुबह फ़क़द फ़हुवा फ़ी ज़िम्मतिल्लाह, मन सल्ला सुबह फ़हुवा फ़ी ज़िम्मतिल्लाह, जिसने सुबह की नमाज अदा कर ली वो अल्लाह के ज़िम्मे में हो गया, अल्लाह के कस्टडी में हो गया, अल्लाह रब्बुल आलमीन की हिफाजत में हो गया, अल्लाह उसका मुहाफिज है, उस पर कोई परेशानी कोई मुसीबत लायक नहीं होगी इल्ला ये कि अल्लाह रब्बुल आलमीन चाहे। इसलिए कि अल्लाह रब्बुल आलमीन की इबादत के बाद वो अल्लाह के ज़िम्मे में हो गया, उस पर तरह तरह की मुसीबतें परेशानियों का सामना वो कभी नहीं करेगा जब तक कि अल्लाह रब्बुल आलमीन ना चाहे। बताइए हमें कितने लोग हैं जो जानते हैं सुबह की नमाज की अहमियत, जानते हैं सुबह का वक्त, जानते हैं सब कुछ जानते हैं, लेकिन फिर भी हमारी कोताही हमारी हिमाकत, हम यही कहेंगे कि हम तमाम चीज़ें जान कर भी अमल करने के लिए बहुत कतराते। याद रखिए अल्लाह रब्बुल आलमीन की नाफरमानी रसूल की नाफरमानी में है, रसूल की नाफरमानी अगर कर दिए तो समझो अल्लाह की नाफरमानी भी उसमें शामिल है। बहुत सारी चीज़ें हैं, आपको मालूम है यहाँ पर अक्सर व बेशतर, यहाँ पर ही नहीं बल्कि अक्सर व बेशतर मसाजिद में फजर की नमाज़ पढ़ने वालों की तादाद अल्हम्दुलिल्लाह काफ़ी है, अल्लाह का करम है फजल है, बहुत सारे लोग नमाजें तो पढ़ लेते लेकिन नमाज पढ़ने का जो तरीक़ा है उस तरीके में गड़बड़ी करते। उन चीज़ों को मैं आपके सामने जिक्र करना चाहता हूँ, इसीलिए अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हर बात को जो है हम लोग कबूल करें, नबी की नाफरमानी कभी भी ना करें। वो क्या है, वो अक्सर व बेशतर लोग हमेशा फजर की सुन्नत कब पढ़ते, फजर से पहले या फजर के बाद,
फजर के बाद, या फजर की नमाज होती होंगी तब जो है सुन्नतों में मशगूल रहेंगे। सुन्नत की बड़ी अहमियत है, बड़ी अहमियत है। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक हदीस में आप लोगों के सामने जिक्र करना चाहता हूँ, जो फजर की नमाज के ताल्लुक से अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, फजर की सुन्नत है ना, वो दुनिया और माफिया से बेहतर है। दुनिया में जितनी चीजें, आसमानों में जितनी चीजें, उससे बेहतर है दो रकात। दो रकात की बड़ी फजीलत है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ना हजर में ना सफर में कभी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस दो रकात को नहीं छोड़े। सफर में हो तब भी अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पढ़ा करते थे। ये दो रकातों की उतनी बड़ी फजीलत है। लेकिन हम उस फजीलत को किस तरह जो है अपना लिए, या तो नमाज खड़ी हो गई, नमाज जारी है तब सुन्नत पढ़ेंगे, या नमाज खत्म होने के बाद सुन्नत पढ़ेंगे। आदत हमेशा की बरत ली। देखिए शरीयत वैसी ही रहेगी, उसमें कोई तब्दीली नहीं आना। शरीयत में कोई तब्दीली नहीं, हम लोग अपने आप में तब्दीली कर लेना, शरीयत में तब्दीली नहीं आना। आदत बना लिए, पढ़ सकते कोई बात नहीं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फजर के बाद कोई नमाज नहीं पढ़ते थे, यहां तक के सूरज तुलू हो जाए। कभी कभार आपकी सुन्नत छूट गई, पढ़ लिए ठीक है। एक ऐसा हो गया हफ्ते में एक मरतबा फजर से पहले सुन्नत पढ़ेंगे, बाकी के छह दिन फजर के बाद ही सुन्नत पढ़ेंगे। यह आदत हमारी है। सबसे बेहतरीन तरीका, अगर हम वक्त पर सोते हैं, वक्त पर उठते हैं, इन तमाम चीजों की पाबंदी खुद ब खुद आ जाएगी। दीन आसान है, दीन मुश्किल नहीं है। अपने आप पर सख्ती ना करें। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वो दूसरी हदीस, एक तो हो गई, एक आदत जो हमारे अंदर एक जमाने से है, कोई बात नहीं, हर्ज नहीं है। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कहां बताए मालूम, इफ़ाल वला हर्ज, हज के मौके पर। चलो भाई, आकर सहाबा बोले अल्लाह के रसूल ये अमल में पहले कर लिया, ये अमल में बाद में कर लिया, कोई बात नहीं, कोई बात नहीं, चलो कर लो, कोई बात नहीं, कोई बात नहीं, कोई बात नहीं। एक दो सहाबा नहीं भाई, बीसियों सहाबा अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आकर जो है सवाल करने लगे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जवाब यही रहा, इफ़ाल वला हर्ज, इफ़ाल वला हर्ज, इल्ला ये कि कोई बड़ी बात आ जाए, इल्ला ये कि कोई बड़ी बात आ जाए। इसलिए हज जो करते, हज के मौके कुछ अलग हैं, वहां पर तकलीफें होती, परेशानियां होती जी, चलना पड़ता, भूख प्यास धूप बड़ी बड़ी परेशानियों से गुजरना पड़ता। फिर उसके बाद एक फरीजे को अंजाम देने के लिए हम लोग अरफे के मैदान में एक साथ होते, मामूली बात नहीं है। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दीन को आसान बताए। सहाबा को जब भी भेजते कहीं बस्ती, कहते देखो आसानी की बातें करो, मुश्किल की बातें नहीं करना। मुश्किल हम बना लिए, मुश्किल अपने आप में हम लोग जो है कर लिए। हर मामले में उठा लीजिए, एक मामूली सी इबादत, फजर की नमाज हो, फजर की सुन्नत हो, उसमें हमारी कितनी कोताहियां हैं, कितनी परेशानियां आज हम लोग जो है मोल रहे हैं, बताइए। अगर कोई ये समझ ले कि भाई मैं फजर की नमाज आज के बाद कभी भी नहीं छोड़ूंगा, मैं समझता हूं मस्जिद में जगह मुश्किल, कोई भी जो है मस्जिद में आ गया, सुभानअल्लाह, पूरे अपने दिलों में ये बैठा ले, मैं कभी भी इसके बाद फजर की नमाज बाजमात मस्जिद में पहले सफ में अदा करूंगा, तो फिर हमारा क्या मामला होगा बताइए। आइए दूसरी बात, नमाजें जो अदा करते हैं, नमाजों में हम लोग बहुत सारी गफलतें करते हैं, लेकिन सवालात हम बहुत करते हैं, क्यों, किस लिए ऐसे किए तो क्या होगा, ये सवालात हमारे दिलो दिमाग में बहुत ज्यादा आते ही रहते हैं। वो क्यों आते हैं? वो इसलिए आते हैं कि हम लोग जी चुराते, किसी भी अमल को करते हुए हम लोग कतराते, हमारे अंदर ईमानी जज्बा बहुत कम है, ईमानी कुव्वत बहुत कम है, हमारा दिल बहुत ही कमजोर है, हमारा ईमान डगमगा जाता है। वजूहात, एक वजह ये कि हमारी नमाजें वैसे हम लोगों को फायदा नहीं पहुंचाती जैसे नमाजों में खुशू व खुजू होनी चाहिए। नमाज में जो है खुशू इख्तियार अगर कर लें, नमाज हमारा जो है सही मानों में अल्लाह रब्बुल आलमीन अगर कबूल कर ले, तो समझो हमारी परेशानियां दूर। कुरान मजीद में अल्लाह रब्बुल आलमीन ने कहा, इन्ना सलात तन्हा अनिल फहशाई वल मुनकर, बेशक नमाज बुराइयों से बदकारियों से रोकती है।
लेकिन हमारी नमाजें हम लोगों को झूठ से क्यों नहीं बचाती, गलत कामों से क्यों नहीं बचाती, धोखा दही से क्यों नहीं बचाती हमारी नमाजें? भला बतलाइए, दिन सुबह से लेकर शाम तक हमारी जबान पर झूठ झूठ झूठ, किसी को ठक किसी को ठका दिए, किसी का माल हड़प कर लिए, किसी को धोखा दे दिए। सुभानअल्लाह, आखिर ये क्यों? नमाजें तो पढ़ते हैं लेकिन वैसी नमाजें नहीं पढ़ते जैसी नमाजें पढ़नी चाहिए। अगर नमाजें हमारी मुकम्मल हो जाए, हमारी नमाजों में खुशू आ जाए, हमारी नमाजें रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत के मुताबिक अगर हो जाए तो समझो हम उस दिन से कामयाब। आज हमारे साथ जो सख्तियां बरती जा रही हैं, हम खुद अपने आप पर सख्ती नहीं कर रहे हैं जी, हम नहीं कर रहे जी, लोगों की सख्तियां बढ़ रही हैं, एहसास हो रहा है कहीं कुछ हमारे से कोताही हो रही है। कुछ नहीं, बल्कि 100% कोताहियों में हम लोग मुब्तला हैं। उन कोताहियों को छोड़ें, उन कोताहियों से हम अपने आप को बचाने की कोशिश करें। भला बतलाइए, दीन शरीयत दीन इस्लाम आसान तो है, लेकिन हम उसे क्यों मुश्किल बना लिए? वजह क्या है? सवाल करें, जवाब यही मिलेगा। वजह उसकी ये है कि हम दीन शरीयत से बेजार हो गए। शरीयत पे अमल करना, नमाज के लिए आते हैं तब भी हमारे अंदर सुस्ती और काहली है। अल्लाह कुरान मजीद में फरमाता है, देखिए, इन्नल मुनाफिकीन युखादिउन अल्लाह व हुवा खादिउहुम, बेशक मुनाफिकीन अल्लाह को धोखा देते, अल्लाह भी उन्हें धोखा देता है। कैसे भाई, कैसे धोखा, उसकी तफसील आगे। وَإِذَا قَامُوا إِلَى الصَّلَاةِ قَامُوا كُسَالَى, जब भी नमाज के लिए खड़े होते सुस्ती के साथ खड़े होते, आए जमाई लेते हुए नमाज में जी, मुंह खुलता है हमेशा, बार बार मुंह खुलता है, शैतानी साथ है। सुभानअल्लाह, मस्जिद आते हुए दुआ पढ़ के आ गए, शैतान भाग लेगा। मस्जिद आते हुए अल्लाह रब्बुल आलमीन की हिफाजत चाह लिए, शैतान से बच गए। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दुआ सिखाए, सिर्फ इतनी ही नहीं, लंबी दुआ है, अल्लाहुम्मा इफ्तह ली, रुक जाते ना यहां तक नहीं, और भी है, अल्लाहुम्मा असिनी मिन शैतानिर रजीम, परवरदिगारा तू मुझे शैतान से बचा ले, ये भी है। शैतान यहां पर भी आके सताता है, वो कैसे? अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, दरमियान में जगह छोड़ के खड़े नहीं होना, बाजू बाजू खड़ना, थोड़ी भी जगह दरमियान में रह गई समझो हमारी नमाज वहां से गई, वहां से हम लोगों की परेशानियां बढ़ गई। क्यों भाई? अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, वो जो जगह है ना, उस दरमियान में शैतान दाखिल होकर हमारे दिलों में तरह तरह के वसवसे, तरह तरह की परेशानियां डालकर हमारी नमाजें बातिल कर देते। कभी हमारी नमाजें ऊंची ऊंच नीच हो जाएगी, 4 रकात की जगह 3 रकात पढ़ लिए, 4 रकात की जगह 5 रकात पढ़ लिए, होता है ऐसे भी। ये क्यों? ये नमाज में हम लोग रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीमात पर अमल नहीं किए। दुआ करके अंदर आए, अल्लाह की हिफाजत चाहने, अल्लाह रब्बुल आलमीन से मांगे, परवरदिगारा मैं तेरे लिए नमाज में खड़ा हुआ। कितने हम में ऐसे लोग हैं जिन लोगों को नमाज का जो तरीका, सही जो तरीका है वो नहीं मालूम। अल्हम्दुलिल्लाह डॉक्टर हो गए, इंजीनियर हो गए, लेकिन दीन शरीयत को मामूली समझ लिए, नमाज का जो तरीका है वो नहीं मालूम। नमाज में खड़े होना मालूम है, नमाज में खड़े होकर पहले क्या पढ़ें, बाद में क्या पढ़ें, रुकू कैसे करें, रुकू में क्या पढ़ें, सजदा कैसे करें, सजदे के लिए कैसे जाएं, कब जाएं, ये कौन बताएगा? ये कौन भला बतलाइए? अगर मैं और आप नहीं सीखेंगे तो फिर ये क्या होगा बताइए? दीन शरीयत बहुत ही आसान है, सीखें, पूछें, सवाल करें, नमाज का तरीका सही मानों में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीमात के मुताबिक हम अपनी नमाजों को बनाने की पूरी कोशिश करें, तब हम लोग कामयाब होंगे इंशाअल्लाह। उसी तरह यह हो गई इबादतों में, उसी तरह बहुत सारे लोगों की आदत जी, नमाजों का वक्त गुजरता होगा, अजान हो गई, अजान की आवाज भी सुने, अजान की आवाज भी सुने लेकिन घर में बैठे। अभी क्या है, चलो भाई 1 बजे यहां पर जमात, बाजू 1:30 बजे, और थोड़ा आगे बढ़ेंगे तो 1:15 बजे,
दस मिनट बाद और दस मिनट और दस मिनट, ये गफलत की आद, ये बहुत ही बड़ी गफलत है मेरे भाई। अगर इस गफलत में हम मुब्तला हैं, अपने आप को जो है बनाने की कोशिश करें, अपने आप को सुधारने की कोशिश करें। यह ऐसी गफलत है, यह गफलत हम लोगों को जहन्नम तक भी ले जा सकती। क्यों? अल्लाह रब्बुल आलमीन मुनाफिकों की आदतों में की एक आदत ये भी बताया, वइज़ा क़ामू इलस्सलाति क़ामू कुसाला, सुस्ती से आएंगे, नमाज तो पढ़ेंगे लेकिन सुस्ती उनके अंदर हो जाए। युराउनन्नास, फलां फोन करे भाई, क्या जी नमाज, मस्जिद को आ जाओ मैं मिल लेता हूँ। चलो भाई, वो आदमी के लिए मस्जिद आते हैं, आप अल्लाह के लिए आए क्या? भला बतलाइए, आप में सब ऐसे ही शामिल हैं इसमें। आते क्यों? एक मकसद, फलां से मिलना है इसलिए मस्जिद आ गए, वरना हम लोग कभी मस्जिद की तरफ पलट कर भी देखेंगे। ये हमारी आदत है, भला बतलाइए हम कब कामयाब होंगे जी? ये जो यूनिफॉर्म सिविल कोड तमाम के लिए एक बनाना, जरा अंदाजा लगाइए क्या होगा आइंदा, हमारी नस्ल क्या होगी जरा सोचिए। शायद अब तक हम लोग आराम की नींद सो रहे थे, इसके बाद मुश्किल बमुश्किल जी कुछ ना कुछ अगर करना भी चाहें, आगे हमारे लिए दुश्वारियां, कठिनाइयां, मुसीबतों के दरवाजे बहुत ही सख्त होंगे। दरवाजा खोलना तो मुश्किल की बात जी, दरवाजों के करीब भी जाने पाएंगे। ये भाई मैं डराता हूं ऐसे मत समझिए, ये हालात ऐसे बन रहे हैं। आया दिन हम लोग मुसीबतों के दरवाजे खुलते हुए देख रहे हैं, दरवाजों को बंद करना चाहिए। वो मुसीबतों के दरवाजे अगर खुल गए, ये इसके इस इन तमाम के वजूहात हम लोग हैं भाई। हम मस्जिदों को तो बना दिए, मस्जिद तो बना दी शब्बर में, ईमान की हरारत वालों ने, मन अपना पुराना पापी है, बरसों से नमाजी बन ना सका। नमाजों की आदत हमारे अंदर कब आएगी? अपने बच्चों के अंदर नमाजों की आदत कब आएगी? नमाजों में हम लोग कभी भी किसी भी सूरत में गफलत ना करें। युराउनन्नास वला यज़्कुरूनल्लाह इल्ला क़लीला मुज़ब्ज़बीना बैन ज़ालिक ला इलाहा उला वला इलाहा उला, ना इधर ना उधर। नमाजें छोड़ना मामूली बात है, नमाजों के ताल्लुक से बेशुमार लोग, बेशुमार खुतबे, बेशुमार मुअल्लिमीन जी मुदर्रिसीन हमारे सामने आकर तकरीरें करते हैं, मुकर्ररीन तकरीरें करते हैं, सब सुनते, सुनकर अमल पैरा होने से हम लोग क्यों? सुभानअल्लाह, बताइए। अफसोस की बात इस ये है कि हम लोग अपनी मस्जिदों को आबाद करें, मस्जिदों को वीरान ना करें। मस्जिदें आबाद कब होती हैं? जब हमारा कुछ जी फायदा हो, शादी हो, निकाह हो तो मस्जिद आबाद, जुमा हो तो मस्जिद आबाद। जुमा खत्म हो गया तो फिर समझो उसके बाद मस्जिद की तरफ आने वालों की तादाद बहुत ही कम। एक बड़ी तादाद जो मस्जिदों में हमेशा होनी चाहिए, वो तादाद को हम लोग जो है कभी नहीं पाते। सिर्फ एक वक्त या दो वक्त या तीन वक्त, किन औकात? किसी के जनाजे में, या किसी की शादी में, या किसी आम यानी खास मौके पर, रमजान का मौका है तो ऐसे मौके पर ही हम लोग जमा होते पूरे, सब अपने अपने बच्चों को सब लाते। भला बतलाइए ये हमारी कमजोरी है? नहीं, बड़ी कमजोरी है, इससे बचने की जरूरत है। उसी तरह बहुत सारी बातें जहां पर मुझे और आपको अपने अंदर पैदा करने की जरूरत है, उनमें से एक बात याद रखिए, सबसे अहम और सबसे जरूरी, अपने घरों में कुरान मजीद की तिलावत को आम करें, आम करें कुरान मजीद की तिलावत को। कुरान को जो है हम आम करना शुरू करें, कुरान मजीद को पढ़ें, समझें, उस पर अमल पैरा होने की पूरी कोशिश करें। मैं एक मुसलमान हूं जी, मेरा किरदार, मेरा गुफ्तार, मेरा लबो लहजा, चालो चलन किसके मुताबिक हो? कुरान के मुताबिक हो, हदीस के मुताबिक हो जी। मैं अपने आप को कभी किसी के सामने नहीं बेचूंगा, अपने दीन को और अपने शरीयत को कभी किसी भी सूरत में नहीं बेचूंगा। ये आहदनामा हम अपने आप से लें जी। हम मस्जिदों में देखते, बहुत सारे मामलात में हम लोगों को देखते,
अफसोस इस बात की है कि भाई लोग नमाजों को जो है मामूली समझते हैं। अभी आते हुए आने से कुछ कबल तीन चार लोगों से, बल्कि जो है तकरीबन 20 अफराद थे समझिए, लेकिन पूरे पूरे के पूरे मुसलमान, पूरे के पूरे मुसलमान, कोई भी गैर नहीं, पूरे मुसलमान एक दूसरे से सवाल करने लगे, भाई हम लोग बैठे अभी जुमा का वक्त है, जुमा के बाद हम लोग जो है कुछ काम शुरू करेंगे। कहने लगे जुमा हम लोग नहीं पढ़ते, पूरे मुसलमान हैं, सबका नाम खलील है, हामिद है, बकर है, सब इधर उधर करते, क्या कहते जुमा नहीं पढ़ते, आदतें क्या हैं? सुभानअल्लाह, अफसोस, शर्म की बात है ये हमारे लिए। दीन हमारे पास कितना कमजोर है बताइए, अगर इस कमजोर दीन पर अमल पैरा आज हैं, इस सूरत में हम लोगों पर मुसीबतें, बड़ी बड़ी मुसीबतें आती हैं, तो उसके पूरे कारण हम लोग हैं। हम अपने आप को कोसें, अपने आप को गालियां दें, अपने आप को बुरा भला कहें, ये हमारे लिए बेहतर है बजाय दूसरों की तरफ उंगली उठाने के। हम खुद तो नहीं बदलते, दूसरों को बदलने चले, खुद को नहीं बदलते भाई, दूसरों की तरफ उंगलियां हमारी हमेशा उठती हैं। अल्लाह मुझे भी और आपको भी बचाए। दीन शरीयत ये बहुत ही आसान है, अपने आप में ये एक आहद करें कि भाई मैं हर हमेशा इंशाअल्लाह अपने अंदर दीन का जज्बा पैदा करूंगा, किसी भी सूरत में मैं नमाजें नहीं छोड़ूंगा। आपको एक दो तीन हदीसें नमाज के ताल्लुक से मैं बताऊंगा इंशाअल्लाह, उसके बाद आखिर में एक जरूरी बात बताकर अपनी बात खत्म कर देता हूं। वो ये है, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, मन तरक सलात मुतअम्मिदन फकद कफर, जिसने नमाज जानबूझकर छोड़ी उसने कुफर किया। इब्न उसैमीन रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं, जो शख्स जिसकी बीवी नमाज नहीं पढ़ती या जिसका शौहर नमाज नहीं पढ़ता, आमदन जानबूझकर नमाज छोड़ता है, तो समझो दोनों के रिश्ते खत्म। इतना बड़ा मसला बताएं, एक एक किस्म का एक फतवा है, अमल नहीं, अमल पैरा नहीं कर सकते, इसलिए कि दोनों घर, पूरा घर जो है दीन शरीयत को जो है छोड़े बैठे, बताइए क्या होगा। ये बातें अगर हम लोग जो है सुनते हैं, कितनी अजीब बात है, मन तरक सलात मुतअम्मिदन फकद कफर। एक दूसरी हदीस में अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, इमादुद्दीन फमन अकामहा अकामद्दीन वमन हदमहा हदमद्दीन, जिसने नमाज को जो है नमाज की पाबंदी कर लिया, समझो दीन के तमाम उसूल जवाबित पर अमल पैरा हो गया। अगर किसी ने नमाज छोड़ दी, समझो दीन के शरीयत इस्लामिया को मुकम्मल तरीके से वो छोड़ दिया, मुनहदिम कर दिया। दीन शरीयत नमाज एक दीन का सुतून है, नमाज ही को छोड़ दे तो फिर क्या है बताइए, नमाज के बाद और क्या है जी। सबसे पहला सवाल कियामत के दिन अल्लाह रब्बुल आलमीन नमाज के ताल्लुक से करेगा, ये शायद ये बातें कई मरतबा हमारे सामने आ चुकी। दीन इस्लाम बहुत आसान है, मुश्किल नहीं है जी। क्या सवाल? फर्ज नमाजों के ताल्लुक से, फर्ज नमाजें हमारे मुकम्मल हैं तो अल्हम्दुलिल्लाह फमिन अल्लाह, वहां से हम लोग बच जाएंगे। फर्ज नमाजें अगर वहां कोई कमी बेशी है तो अल्लाह रब्बुल आलमीन फरिश्तों से ज्यादा बेहतर जानता है। हदीसों में इस तरह है, अल्लाह रब्बुल आलमीन फरिश्तों से कहेगा, देखो उसके पास कोई सुन्नतें तो हैं, सुन्नतों की तरफ फरिश्ते देखेंगे, अगर उसके पास सुन्नतें हैं तो उस सुन्नतों को फर्ज की जगह जो है पुर किया जाएगा, भरा जाएगा। फिर उसके बाद अगर मुकम्मल हो गए तो हो गए, वरना नाकामी के दरवाजे वहां से शुरू खुल गए, नाकामी हमारे मुकद्दर में आ गई, वहां से फिर नाकाम हर मामला, उसके बाद बहुत सारे मामलात हमारे होते रहेंगे। हो सकता इबादतों के और भी दरवाजे हैं ना, रोजे हैं, सदकात हैं, ज़कात हैं, उनमें तमाम चीजों में सुभानअल्लाह। दीन ये बहुत आसान है, मुश्किल नहीं है। आखिर में जो मैं आप लोगों के सामने बात बताना चाहता हूं वो ये कि जहां पर हम इबादतों में हम कोता हैं, उसी तरह हम मुआमलात में भी बहुत कोता है, बहुत कमजोर है। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम निकाह को आसान करने का हुक्म दिया, लेकिन आज निकाह बहुत मुश्किल है। बहुत सारे लोग सोचते, बहुत सारे लोग अपनी जबान से ये भी कहते, शादी कर लिए तो बीवी के खर्चे, बच्चों के खर्चे, घर संभालना, बीवी को बाहर बुला ले को जाना, ये करना वो करना, पूरी लंबी एक बड़ी कहानी है, गिनाएंगे जरूर।
पूछो, इसलिए कि वो लोग देखते हैं मुआशरे को, समझते हैं। आज हम मुआशरे को क्यों सख्त बना दिए? लेन देन का मामला कहां से आ गया? दीन आसान है या मुश्किल है? मुश्किल है। क्यों? दीन आसान, दीन तो बहुत मुश्किल है, निकाह बहुत आसान है। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम निकाह को आसान करने का हुक्म दिए, लेकिन आज हम निकाह को मुश्किल कर दिए। जिना आम हो गया, जिना आसान हो गया, यही तो मुसीबतें आज हमारे ऊपर हैं, परेशानियां आज हमारे पास हैं। मुआशरे में गंदगियां फैल रही हैं, तरह तरह की परेशानियों में हम लोग मुब्तला इसी वजह से हैं कि हम मुआशरे की इस्लाह की फिक्र नहीं करते। भाई हमें का हर एक इसका जिम्मेदार है, हर एक जिम्मेदार है। नौजवान तबके से मेरी जो है आजिजाना गुजारिश है, अपनी शादियों को आसान करने की कोशिश करें। आप खुद मुख्तार हैं किस मामले में, शादी करने के मामले में। हाँ, इंतखाब कीजिए जी, अच्छे अच्छे से अच्छे लड़की का इंतखाब कीजिए, जरूर कीजिए। लड़की को चाहिए अच्छे से अच्छे लड़के का इंतखाब जरूर करें, लेकिन ऐसा ना हो कि भाई आप दीन शरीयत से बढ़कर दूसरों को समझ बैठे। आज हम लोग शरीयत को मामूली समझते हैं, शादी ब्याह में फजूल खर्ची का एक दरवाजा खुला हुआ है। ऐसे हैं लोग, सुभान अल्लाह, लाखों करोड़ों रुपए खर्च करने के लिए तैयार, लेकिन सदके के ताल्लुक से यह जी भाई मस्जिद के लिए कुछ चेहरा मुरझा जाता, चिरांडी चेहरा बनाकर जो बताते नहीं, क्या नहीं भाई कम है, बिजनेस बराबर नहीं है, सवालात पे ये होते। शादी देखो, उनकी बेटी की शादी या बेटे की शादी में कितने फजूल खर्चियां होते जी, लाखों प्लेटें बर्बाद, खाने के देर से बर्बाद। लेकिन कभी आपके दिल में ये जज्बा और ये हौसला नहीं आया कि भाई मैं दीन दीन को जो है मैं कभी नहीं बेचूंगा, चाहे कुछ भी हो जाए। आज हम लोगों के सामने अपना नाम बताने के लिए अपना काम बताते हैं, लोगों के पास नाम कमाने के लिए अपना एक काम करके दिखाना भाई, तब जो है शायद हो सकता। हजार लोगों को दावत दूं, एक एक प्लेट 1000 रुपया, भला बतलाइए ये मुआशरा आज हमारा है तो कितना मुश्किल है जी। गरीब क्या करेगा? गरीब भी सोचेगा भाई मैं भी ऐसी शादी करूंगा, ऐसे में भी अपनी बेटी की शादी कराऊंगा जी। लेन देन पे आते मुश्किल, कभी गिरवी रख दिए घर, कभी सुभान अल्लाह जो भी जेवरात थे बेच दिए, कभी घर बेच दिए, बेघर हो गए बच्चियों की शादी के खातिर। मैं आपको शायद बताता हूं ये मुआशरे में होने वाली बातें, ऐसी बात नहीं कि मैं इन बातों को जो है ये कर रहा हूं। बराए मेहरबानी तमाम इन बातों की तरफ तवज्जह दें। अल्लाह रब्बुल आलमीन से दुआ गुहूं हूं कि रब्बुल आलमीन मुझे भी और आपको भी शरीयत इस्लामिया पर मुकम्मल पाबंद होने की तौफीक दे। आज हमारे मुआशरे में जितने नौजवान हैं, अल्लाह उन नौजवानों की हिफाजत फरमाए, नौजवानों के अंदर दीनी जज्बा पैदा हो, नौजवान दीन शरीयत को समझें, दीन शरीयत के मुताबिक ज़िंदगी गुजारने की कोशिश करें, शरीयत को हरगिज़ हरगिज़ किसी भी खातिर मामूली चीज़ों की वजह से कभी ना बेचें। अल्लाह मुझे भी और आपको भी तौफीक दे। आज हमारी उम्मत मुस्लिमा बहुत ही ज़्यादा पुरसान हाल है, परेशान है, अल्लाह उन परेशानियों को दूर करे, अल्लाह मुसलमानों पर रहम करे, ज़ालिम कौमों को अल्लाह हलाक करे, बर्बाद करे, अल्लाह उन पर अपनी लानत भेजे। بارك الله بارك الله لنا ولك في القرآن العظيم ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم إنه تعالى جواد كريم ملك قديم بر رؤوف رحيم.